ये बहुत ऑफ नहीं। ये बहुत ऑफ आप हो गया तो ठीक है। कोई मेडिसिन ले रहे थे क्या इससे पहले आप? नहीं। लेकिन उनको देखो जरा राइट लेफ्ट ये बेटर लग रहा है। ठीक है फ्री लग रहा है। ठीक है गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ देंगे। ठीक है इस लेवल पे थोड़ा सा ये जो सर्वाइकल पोर्शन से वो थोड़ा सा प्रोट्रूडेड है। ठीक है गहरी सांस लें, ढीला छोड़ दें, रिलैक्स। ओह हाँ ठीक है अगेन टेक अ डीप ब्रेथ, रिलैक्स रिलैक्स अगेन रिलैक्स। ओह अभी ठीक है। लगा लिए बिठाने को बोलो पेशेंट की आपकी स्ट्रेचिंग करें जो ठीक है जो आपको जो ट्रैक्शन होता था स्ट्रेचिंग गहरी सांस लें, दिल छोटे और ठीक है सीधे लेटे थोड़ा सा ऊपर आएंगे, थोड़ा सा ऊपर ऐसे आपको बोल दो दोनों साइड में आप क्लोज करेंगे, गहरी सांस लें, दिल छोटे ओह ठीक है इसीलिए पूरी रिप्स आपकी फिर वो आपको नीचे तक हाँ ओके ठीक है रिलैक्स देखिए उसको कोई मूवमेंट पेन है क्या आपको? किसी पेन था आपको? नहीं अब नहीं। नहीं बेटर है तो खाया भी होगी। गायब हो गया ठीक है। कौन सा स्ट्रेचिंग पे ध्यान देंगे? प्री एंड पोस्ट बोथ ठीक है। हाँ तो इस मसल स्पास है ये